तो गाइस दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंच गए हैं। सीट तो मिल गया है और सीट कंफर्म था। तो स्लीपर है, देखिए तो स्लीपर में जनरल तरह फंस रहा है टीटी। क्या कर सकते हैं, रुपया कमाने के चक्कर में एकदम सीट के अनुकूल भी फाइन मार मार के बैठा रहा है। जा रहा है ये कल 8:40 में साथ साथ जुड़ेगा। खाना ऑर्डर कर देते हैं, खाना आ चुका है, इसको ओपन करते हैं। तीन पीस रोटी